जुड़ने के लिए। Coastal Odisha was hit by strong winds and heavy rainfall as Cyclone Dana made landfall between Bhitarkanika National Park and Dhamra after midnight. According to the Indian Meteorological Department, Cyclone Dana made landfall between Bhitarkanika in Kendrapara district and Dhamra in Bhadrak district. Odisha CM Mohan Charan Majhi said both Prime Minister Modi and Union Home Minister Shah had inquired about the state's preparedness to handle the cyclone's impact. Majhi added that approximately 5.84 lakh people had been evacuated from high-risk, low-lying zones in coastal areas. Restoration and relief efforts have commenced after Cyclone Dana made landfall on the Odisha coast in the early hours on Friday. NDRF teams have been clearing uprooted trees in various villages of Dhamra following the cyclone's impact. Renik Datta is joining us for more details on this story. Renik, what is the situation on ground today, even as the cyclone continues its impact? एकदम ही देखिए, जैसे कि आज सुबह तक जो लैंडफॉल का प्रोसीड्यूर खत्म हो चुका है सीवियर साइक्लोन दाना का। कल रात 11:12 से लेकर आज सुबह तक ये लैंडफॉल प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, मगर इसका जो आफ्टर इफेक्ट आज पूरा दिन भर देखने को मिलेगा। और इसका सबसे ज्यादा इम्पैक्ट ओडिशा में और उसके साथ साथ ही पश्चिम बंगाल का पूर्व मेदिनीपुर में देखने को मिलेगा, ऐसा पहले ही इन्फॉर्म किया गया था। और उसी के तहत अभी भी जो फिलहाल सिचुएशन वो सुबह से हवा चल रहा है और उसके साथ साथ ही तेज बरसात भी हो रहा है दीघा में। और दीघा में जो समुद्र तट है उस जगह में पूरा पुलिस की तरफ से मॉनिटरिंग किया जा रहा है। जो फिलहाल ग्रीन गार्ड है उनकी तरफ से भी मॉनिटरिंग किया जा रहा है कि किसी भी तरीके से जो टूरिस्ट है वो सामने ना आ पाए, क्योंकि अभी का जो फिलहाल सिचुएशन तेज बरसात के साथ तेज हवाएं चलने लगा है, साथ साथ ही ऊंची ऊंची लहरें भी उठने लगा है। तो इसी सिचुएशन में डेंजर अभी तक खत्म नहीं हुआ है। और इसी को देखते हुए जो प्रशासन है उनके वो भी तत्पर है। प्रशासन की तरफ से ये देखा जा रहा है कि किसी भी तरीके से टूरिस्ट ना आए। दूसरी तरफ ओडिशा में जो जिस तरीके से इम्पैक्ट हुआ है उसको देखते हुए ओडिशा गवर्नमेंट की तरफ से भी अभी रेस्टोरेशन का जो काम वो चालू कर दिया गया है। बहुत सारे जगह में पेड़ गिरने की वजह से रास्ता बंद कर देना पड़ा है और रास्ता बंद हो चुका है। उस रास्ते से पेड़ हटाने का काम भी अभी फिलहाल किया जा रहा है। 14 NDRF का टीम अभी काम पे जुटे हुए हैं, उनकी तरफ से काम किया जा रहा है। तो इसी सिचुएशन में ओडिशा गवर्नमेंट की तरफ से भी ये देखा जा रहा है कि कौन से जगह सबसे ज्यादा इफेक्टेड हुआ है। तो इसी को देखते हुए एक तरफ ओडिशा गवर्नमेंट, दूसरी तरफ पश्चिम बंगाल सरकार, दोनों की तरफ से नजर रखा जा रहा है कि अभी जो डाना का आफ्टर इफेक्ट कितने टाइम तक चलेगा और ये आफ्टर इफेक्ट में किसी भी तरीके का कोई दिक्कत ना हो, इसके ऊपर ही दोनों सरकार का नजर है। All right, appreciate you joining us. All right, stay with us actually, Renik. We're getting more news coming.